पवित्र आत्मा के नाम में। God, would you all stand with me just for a second? क्या आप सब मेरे साथ एक पल के लिए खड़े हो जाते हैं? This week, without any doubt, been the most exciting and accelerating for our church. बिना किसी शंका के यह सप्ताह हमारे कलीसिया के लिए बहुत उत्तेजनाजनक एक सप्ताह रहा है। And for me, it's been absolute joy to see all of you. I consider my children. खासकर मुझे बहुत आनंद हुआ जब मैं अपने बच्चों को मिल पाया। All of you, you are brothers and sisters. आप सब भाई और बहन हैं। So turn to the person right, left behind you and give them a smile and a nice hug. दाएं बाएं और पीछे मुड़कर अपने आसपास के व्यक्ति को देखिए, मुस्कुराइए और गले लगाइए। No boys hugging any girls. भाई लोग बहन लोग को मत गले लगाइए। ठीक है। You can be seated. आप बैठ सकते हैं। Some of us were talking today saying that how sad it is our week went by so fast. आप में से कुछ शायद बात कर रहे होंगे, कितनी दुख की बात है हमारा ये एक हफ्ता कितने जल्दी निकल गया। I am sure we will have many more opportunities like this. मुझे यकीन है और भी ऐसे मौके हमको मिलने वाले हैं। I was so glad to hear this afternoon from our father Sijo and Gina Kochamma and several other people that some of the most brilliant young people in our generation, they are here in our meeting. मुझे बहुत खुशी हुई जब फादर सिजो और जीना कोचम्मा ने मुझे बताया कि सबसे बुद्धिमान बच्चे कुछ लोग इस भीड़ में हमारे बीच में बैठे हुए हैं। I was hoping that our church will be able to pray and sponsor at least 100 young people who will want to go for their civil service education to become IAS officers. मैं प्रार्थना करता था और बहुत समय से सोचता था कि हमारे चर्च से करीबन 100 लोगों को IAS या ऐसे सिविल सर्विस के परीक्षा के लिए हम तैयार करेंगे। These are people, those who become collectors and people responsible to serve our country. ये ऐसे लोग होंगे जो कलेक्टर बनेंगे और अपने देश को चलाने के लिए जिम्मेदार व्यक्ति बनेंगे। And they're extremely powerful positions. और ये बहुत शक्तिशाली एक उनका स्थान होगा। Recently, when we had the massive flood in Kerala. अब हाल ही में जब बहुत बड़ा बाढ़ इस केरल में आया, I happened to see the collector. Responsible for this district. तो यहाँ इस district का जो collector था, जिम्मेदार था, उससे मैं मिला। He was speaking on the television. वो television पर बात कर रहे थे। I was so moved by his genuineness and his compassion as a young person. उनकी सत्यता और उनके दया को देखकर मैं मेरा दिल खुद पिघलने लगा। By religious beliefs, he's a Muslim. और वो एक मुसलमान भाई है। And I said to myself, मैंने अपने आप से कहा, I must do whatever I can to help him. मुझे जो उसकी मदद के लिए करनी है मुझे करना होगा। And I went to see him. मैं उनसे मिलने गया। And together we helped thousands of families. और एक साथ हमने हजारों परिवारों की मदद की। And someday Believers Eastern Church should have thousands of young people serving our country.
और किसी दिन बिलीवर्स ईस्टर्न चर्च के हजारों युवक होंगे जो देश की सेवा करेंगे. And that's what God wants from us. और परमेश्वर हमसे यही चाहते हैं. And I am glad you are called by God to do it. और आप परमेश्वर के द्वारा बुलाए गए हैं, ऐसा मैं विश्वास रखता हूँ. And think about it, in many parts of our country and in neighboring countries, up to 100 kilometers radius, there is no doctor, there is no nurse, there is no hospital. आप सोच के देखिए, हमारे ही देश में और अड़ोस पड़ोस के देश में ऐसे ऐसे जगह हैं जहाँ 100 किलोमीटर के इर्द गिर्द में एक डॉक्टर नहीं है, एक हॉस्पिटल नहीं. Who will care for those poor people? उन गरीबों की कौन चिंता करेगा? And Jesus said to us, you must go. यीशु ने कहा, तुम्हें जाना होगा. And you must love others just as I loved you. जैसे मैंने तुमसे प्यार किया, तुम दूसरों से भी प्यार करो. And I'm so glad that God has burdened our heart to do things like that. मुझे खुशी है प्रभु हमारे दिल में ये बोझ देते हैं हमें. And today our special theme is about the Holy Spirit. और आज का हमारा मुख्य विषय है पवित्र आत्मा. And Holy Spirit is not just power. पवित्र आत्मा केवल एक सामर्थ नहीं है. He is a person. वे एक व्यक्ति हैं. I mean, look at me. अब मुझको देखिए. I can raise my hand. मैं अपने हाथ को उठा पाता हूँ. I can lift things. और इसको उठा पाता हूँ. And I can pick up things. और नीचे से जमीन से उठा सकता हूँ. I can write things. मैं लिख भी सकता हूँ. It all take energy. ये सब के पीछे ऊर्जा लगती है. I am a person. मैं व्यक्ति हूँ. Some people think Holy Spirit is a power. कुछ लोग सोचते हैं पवित्र आत्मा केवल एक शक्ति है. It is like you. आपकी तरह. You are walking. आप जब चलते हो. Why? क्यों? You have energy. आपके अंदर ऊर्जा है. Walking is not you. आप नहीं चलते. You are a person. आप व्यक्ति हो. Holy Spirit. पवित्र आत्मा. Is a person. वो एक व्यक्ति है. So Father, Son, the Holy Spirit. तो पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा. The Holy Trinity. पवित्र त्रिएकता. That's what the very special privilege the church has to worship the Holy Trinity. ये हमारा सौभाग्य है कि हम पवित्र त्रिएकता की आराधना करें एक चर्च के रूप में. And the Holy Spirit role is to give us the power to be a witness of the Lord Jesus Christ. पवित्र आत्मा की भूमिका ये है कि प्रभु यीशु के बारे में गवाह देने के लिए हमको शक्ति देता है. That is reason we are asked to pray for the filling of the Holy Spirit. इसीलिए हमसे कहा गया है पवित्र आत्मा की भरपूरी के लिए हमें प्रार्थना करनी है. I remember when I was 19 years of age or something like that. मुझे याद है जब मैं कुछ 19 साल के आसपास का उम्र का था. I was in Jammu में था. And because of my ability to speak and teach. उस समय में बहुत बात करने में और सिखाने में बहुत से लोग मुझे न्योता देते थे प्रचार करने आने के लिए. I was very glad to do it. मैं खुशी से जाता भी था. I was proud of it. मैं बहुत गर्व करता था. And I thank God for the intelligence God gave me. मैं प्रभु को अपने दिमाग के लिए भी धन्यवाद देता हूँ. And you have your abilities. आपके अंदर भी ये काबिलियत है. But I remember that evening. पर उस रात को मुझे याद है. There was a big crowd. बहुत बड़ी भीड़. And I was supposed to be the main speaker. और मुख्य प्रचारक उस दिन का मैं था. And I just didn't have any strength in me. पर मेरे अंदर बिल्कुल उस दिन शक्ति नहीं थी. I was traveling many weeks. हफ्तों भर मैं यात्रा करता रहा था. And I was so desperate. मैं बहुत बेचैन था. So I went into a tiny room. तो एक छोटे से कमरे में घुस गया. And I knelt down beside the bed. और अपने बिस्तर के बगल में घुटनों पर आया. And I prayed. और प्रार्थना किया. And I said these words. ये वाक्य मैंने कहे. See, prayer always for me been talking to someone. प्रार्थना हमेशा मेरे लिए जैसे किसी के साथ बात करने के समान. And I said, Jesus. मैंने कहा, यीशु. You said you'll give me power. तूने कहा था तू मुझे शक्ति देगा. And I ask you, please, would you do that for me? और मैं मांगता हूँ क्या तू मुझे शक्ति देगा? And give me the power of the Holy Spirit. और पवित्र आत्मा की शक्ति दे. So I can speak to all these people tonight. On your behalf. ताकि तेरे जगह पर खड़े रहकर मैं लोगों से आज बात करूं. And I was so sincere. और मैं दिल से सच्चाई से प्रार्थना कर रहा था. Because I had my message and my notes. हाँ, संदेश तो मेरे सामने था, नोट्स लिखे थे. But I felt so helpless.
पर उस दिन बहुत निस्सहाय लग रहा था. And you know the amazing thing happened. आपको मालूम अद्भुत बात क्या हुई? It is like you put your hand in the socket, in the electric socket. वैसे ही था जैसे आप इलेक्ट्रिक के जो स्विच का जो होल होता है उसके अंदर आप उंगली डालते हो. And I think God had to do that for me, I think. शायद उस दिन परमेश्वर मेरे साथ ऐसे ही कर रहे थे. I felt strange strength coming into my being. कुछ अजीब शक्ति मेरे अंदर आने लगी. I was so filled with God's love. परमेश्वर के प्रेम से मैं इतना भर गया. It is like a 1000 watt electricity going through my body. मानो जैसे 1000 watt बिजली मेरे शरीर के अंदर घुस गई. In the end, I said, God, please stop it. आखिर में मैंने कहा प्रभु रुक जाइए. I can't take it anymore. मैं और नहीं महसूस कर सकता. And the amazing thing was, my heart was so completely filled with God's love. और उस दिन ऐसा लग रहा था मेरा दिल पूरी तरह से प्यार से भर गया. And I preached that night. और मैंने प्रचार भी किया उस रात को. Not in my strength. अपनी शक्ति में नहीं. He gave me the filling of the Holy Spirit. उसने मुझे पवित्र आत्मा की भरपूरी दी. And this is our birthright. ये हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है. There are people who teach us all kind of false doctrines about the Holy Spirit. बहुत से लोग पवित्र आत्मा के विषय में बहुत दुरुपदेश सिखाते हैं. Our Bishop Timotheos this morning talked about it. बिशप तिमोथियस ने आपसे आज सुबह बात भी की थी. And this is the reason why believers Eastern Church stay with God's word. इसीलिए believers Eastern Church पवित्र वचन पर आधारित है. And also the teaching, the tradition of the apostles and the early church fathers. और साथ साथ हमारे पितामहों और प्रेरितों के शिक्षाओं पर भी आधारित है. Anything God has for us, जो भी प्रभु हमारे लिए रखते हैं, it comes through faith. विश्वास के साथ हमको मिलता है. How do my sins get forgiven? पाप के क्षमा कैसी होती है? I don't see any signs in the sky. क्या कुछ चिन्ह दिखता है आसमान में? It says in the scripture. ये वचन में लिखा है. If I say I have no sin, अगर मैं कहता हूँ मैं पापी नहीं हूँ, I am deceiving myself. खुद को धोखा दे रहा हूँ. But if I say, oh Lord, I am a sinner. पर जब कहता हूँ प्रभु मैं पापी हूँ. When I get angry with the people. जब दूसरों से गुस्सा होता हूँ. When I lie to people. झूठ बोलता हूँ. When I am proud. घमंड करता हूँ. The Holy Spirit convicts me. पवित्र आत्मा मुझे सताता है. My conscience bothers me. मेरी अंतरात्मा में चेतना होती है. What am I supposed to do? मुझे क्या करनी होगी? I say, Lord, please forgive me. प्रभु मुझे क्षमा कर. And if I offended my father, या मेरे फादर को मैंने अगर गुस्सा दिलाया है, I go and tell him, मैं उनसे कहूंगा, Father, I'm very sorry. फादर मैं बहुत गलती महसूस कर रहा हूं. But I told you the truth. मैंने जो कहा सच था. But the way I said it to you, और जिस तरह कहा था, it was not kind. वो अच्छा नहीं. And I ask you to forgive me. इसके लिए मुझे क्षमा करें. See, many people think. बहुत लोग सोचते हैं. Doing the right thing is love. सही काम करना प्यार है. It is not. ऐसा नहीं है. Love is greater than truth. प्यार जो है सच्चाई से भी बड़ा है. This is a problem with the church many times. ये चर्च में बहुत बार साबित हुआ है. You see, you think about someone in your village. आपके गांव में किसी के बारे में सोचिए. He may be a Muslim. वो मुस्लिम होंगे. He may be a Hindu. या हिंदू होंगे. He may be somebody who don't believe in God. जो नास्तिक भी हो सकता है. And he may have leprosy. या कुष्ठ रोगी है. And how do you deal with them? उसके साथ कैसे व्यवहार करेंगे? Somebody died in their home. उनके घर में कोई मर गया. Somebody is poor. कोई गरीब है. The children cannot go to school. उनके बच्चे स्कूल नहीं जा पाते. What do you say? आप क्या कहेंगे? Oh, they are not my religion. वो मेरे धर्म के नहीं. They don't believe in my God. मेरे परमेश्वर में विश्वास नहीं. So they are not my family. मेरा परिवार के लोग नहीं है. No, नहीं. All people are our family. सारे लोग हमारा ही परिवार है. How do you know that? कैसे आपको पता है? God, one God made all of us in His image. एक परमेश्वर ने सबको अपने स्वरूप में बनाया. If father has 10 children. अगर फादर के 10 बच्चे हैं. है 10 children है? नहीं. कितने हैं आपको? दो ही है. Suppose my father has 10 children. मान लीजिए इस फादर के 10 बच्चे हैं. And you take all the 10 children's DNA. सब बच्चे के अंदर से DNA को लीजिए. All of them are his children. सारे इसके बच्चे हैं. The same way. उसी तरह. Regardless of caste, creed, and religion. जाति, रंग, सब भेद छोड़ दो. Bible says God made all of us. परमेश्वर ने सबको बनाया ऐसा बाइबल बताता है. Out of love he made us. प्यार की वजह से उसने हमें बनाया. And Jesus Christ is not Christians God.
యేషు మసీ మసీ యొక్క పర్మిషన్ నహీ హై. బైబిల్ ఇస్ నాట్ క్రిస్టియన్స్ బుక్. బైబిల్ మసీ యొక్క కితాబ్ నహీ హై. గాడ్ లవ్స్ ఆల్ పీపుల్. పరమేశ్వర్ సబ్సే ప్యార్ కర్తే హై. సో హియర్ ఇస్ అ హిందూ ఫ్యామిలీ. అబ్ ఏక్ హిందూ పరివార్ హై. ఇట్స్ అ ఏథిస్ట్ ఫ్యామిలీ. యా నాస్తిక్ పరివార్. అండ్ ఐ హియర్ ఎర్లీ మార్నింగ్ దట్ సంబడి డైడ్ ఇన్ దేర్ హోమ్. ఔర్ ముజే పతా లగ్తా హై కి కోయి ఉస్కే ఘర్ మే మరా హువా హై. సో వాట్ డు ఐ డు? ముజే క్యా కర్నా హోగా? ఐ థింక్ ఇట్ ఇస్ జస్ట్ లైక్ మై ఫ్యామిలీ. ముజే సోచనా హై మేరే హి పరివార్ మే హువా హై. ఐ టేక్ ద టూ వీలర్. मैं अपने बाइक को लेता हूं बाइसाइकिल या साइकिल को लेता हूं एंड अर्ली मॉर्निंग आई रश टू देयर होम और सुबह-सुबह जल्दी उनके घर जाता हूं एंड नॉक एट द डोर और दरवाजे पे खटखटाता हूं एंड दे ओपन द डोर फिर दरवाजा खोलते They're हैं वे रो रहे They're हैं वीपिंग रो रहे हैं दे आस्क पूछते हैं क्या चाहिए आपको क्या चाहिए आपको क्यों आया इधर व्हाई यू केम हियर आप यहां पर क्यों आए हैं मैं तो हिंदी बोलने से आप इंग्लिश बोलना And then you say, और फिर आप कहेंगे, Oh, I'm a student here at the college. मैं यहाँ का college का student हूँ. I heard about your son died. मैंने सुना आपका घर में आपका बेटा मर गया. I just want to come by. मैं आना चाहता था. And tell you, I'm so sorry. कहना चाहता हूँ मुझे बहुत दुख है. Is there anything I can do to help? क्या मैं कोई मदद कर सकता हूँ? And that mother may say, वो माँ कहेगी, We don't have any help. कोई मदद नहीं है मेरे पास. We don't know what to do. नहीं मालूम क्या करना है and my husband died. मेरे पति पहले गुजर गए and I have no money. मेरे पास पैसे नहीं and so what do you do? आप क्या करोगे and you say, आप कहेंगे आंटी I will do what I can. मैं जो हो सकता हूँ करूंगा you are not pulling your Bible out. आप बाइबल नहीं खोलते उस समय you are not preaching Bible verses. प्रचार नहीं करते बाइबल से and you go home. आप घर जाते हो and ask your father और पिता से बोलते and your mother, हो मम्मी से बोलते हो can I have some money? कुछ पैसे मिलेंगे They say, "Arey, we are also poor people, man." वो कहेंगे अरे हम भी तो गरीब हैं. I have no money here. मेरे पास भी पैसे नहीं हैं. What can you do? क्या कर सकते हैं? And then you think, "Oh my goodness, I want to help that family." और आप सोचेंगे प्रभु मुझे उनको मदद करनी है. Then you realize you have a watch. फिर आप सोचते हैं मेरे हाथ में घड़ी है. And you quietly go. और आप चुपके से जाते हो. Go to your shop, man. दुकान में जाते हो. Or anyone. और किसी के पास. Please help me. रुपया मदद कीजिए. And can I sell this watch to you? क्या इस घड़ी को मैं आपको बेच सकता हूँ? अरे, what do you want with that? अरे, ऐसा क्यों करते हो? I paid 500 rupees for this. इसके लिए 500 रुपए दिए थे. Anything you give? कुछ भी पैसे दे दो. It is only 1 year old. एक साल पुराना है ये. The man says, 10 रुपए देगा? आदमी कहता है. 10 rupees. आदमी कहता है मैं 10 रुपए दूंगा. And you say, please, I went to your home. They are poor and somebody died and they are needing help and all I have is this. Can you please help me with more money? आप हाथ जोड़ के कहेंगे रुपया एक घर में कोई मर गया है तो पैसे की जरूरत है मैं उनके लिए पैसे मांगने आया हूँ किसी भी तरह से मदद कीजिए. And it's a Hindu owner of the shop. और वो दुकान का मालिक एक हिंदू व्यक्ति है. And he says to you. और वो कहता है. You telling me the truth? क्या तुम सच बोलते हो? And he says yes. हाँ. Then he says, "Okay, wait here." ठीक है, रुक जाओ. Then he makes some telephone calls. फिर वो फोन करता है. And then he come back. फिर वो लौटता है. Says, "Yes, I know it happened." हाँ, आप सही कह रहे थे. What do you want? क्या चाहिए? I don't know, sir, but they need some help. मुझे नहीं पता सर, लेकिन उनको मदद जरूर है. And he gives you 1,000 rupees. फिर आपको 1,000 रुपए देते हैं. And then you take the watch. और आप वो घड़ी लेते हैं. And give it to him. उस व्यक्ति को देते हैं. He says, "No." कहता है नहीं. You keep the watch. घड़ी रखो. You take the money to them. वो पैसे लेकर आप जाते हो and help them. और उसको मदद करते हो and you bring it to them. और उसके पास लाते हो and you see the auntie. आंटी and say, I got this money for you. मैं आपके लिए पैसे लाया. Anything else I can do? और कुछ मैं कर सकता हूँ? And she is wondering if you are a human being or angel. और वो सोचती है कि ये व्यक्ति क्या इंसान है या स्वर्गदूत. All you do is love. पूरा प्यार है. Let me ask you this. मैं आपसे पूछना हूँ. Why you feel kindness in your heart toward them? दूसरों की तरफ आपके दिल में करुणा क्यों उत्पन्न होती है? Because God's kindness is inside you. कि प्रभु की करुणा आपके हृदय में है. And you went to the shopman. आप दुकानदार के पास जाते हैं. He's a Hindu Brahmin. वो हिंदू ब्राह्मण होगा. He heard the story. उसने कहानी सुनी. What made him to give you the money? क्यों उसने जेब से पैसे दिए आपको? It's a kindness God put in his heart. क्योंकि उसके दिल में भी करुणा थी. You see, you understand, we all are connected. हम सब जुड़े हुए हैं. Whether we are near or far, चाहे पास हो या दूर, this is how
Jesus wants us to live as his witness in this world. इसी तरह यीशु चाहते हैं हम उसके गवाह बनकर पृथ्वी पर जिए। I remember one day I was traveling in the train in Rajasthan. मैं एक बार राजस्थान में ट्रेन में यात्रा कर रहा था। And those days there was no second class. It was first class and Gandhi class. उस समय सेकंड क्लास डब्बा नहीं होता था, या तो फर्स्ट क्लास होता था या गांधी क्लास बोलते थे। That is before you were born. वो तो आपके पैदा होने के पहले की बात है। And I had my seat. और मुझे अपनी सीट थी वहाँ पर। It's my seat. मेरी सीट थी वो। And then I saw. फिर मैंने देखा। An old Marwadi Mataji standing there. एक बहुत बूढ़ी मारवाड़ी माताजी वहाँ खड़ी थी। And I said to her. मैंने उनसे कहा। आप इधर बैठिए, please sit here. Please sit here. And she sat there. और वो वहाँ बैठी। She didn't even look at me. उसने मुझे देखा भी नहीं। Didn't say धन्यवाद। उसने धन्यवाद भी नहीं कहा। I was very sad. मैं बहुत दुखी हो गया। Later, बाद में, I said to myself, मैंने अपने आप से कहा, I'm so selfish. मैं कितना स्वार्थी हूँ। I did that. मैंने ये किया। So she will thank me. ताकि वो धन्यवाद कहे। She will think I'm a good person. उसको लगना चाहिए मैं अच्छा व्यक्ति हूँ। But that's not what God does. पर प्रभु तो ऐसा नहीं करता। He gave His grace and blessings to all people. In spite, instead of people getting mad at God. उसने दया और आशीष सबके ऊपर दिया बावजूद इसके कि सब उसके खिलाफ थे। But the question is this. पर सवाल ये है। How can we live as Jesus lived on earth? कैसे यीशु जैसे पृथ्वी पर जीते थे हम जी सकते हैं? That's what Jesus said. यीशु ने यही कहा। As the Father sent me, so I am sending you. जैसे पिता ने मुझे भेजा, मैं तुम्हें भेजता हूँ। You be the light of the world. तुम जगत की ज्योति बनो। You be the salt of the earth. तुम जगत के लिए नमक बनो। How do you do that? कैसे आप कर सकते हो? You allow the living Christ in the power of the Holy Spirit dwell in you. पवित्र आत्मा की शक्ति से यीशु को अपने अंदर जीने के लिए मौका दीजिए। Every morning you get up. हर सुबह जब आप उठते हो, you kneel by your bedside. बिस्तर के बगल में घुटनों पर आइए। And you pray. और प्रार्थना कीजिए। What do you pray? क्या प्रार्थना करेंगे? What I do, I first make the sign of the cross. मैं क्या करता हूँ? पहले क्रूस का चिन्ह बनाता हूँ। My life is sealed with the cross of Christ. मेरा जीवन प्रभु के क्रूस के साथ। I am His. और उसका हूँ। Then I say to Him. फिर मैं कहता हूँ। Today, please Jesus, be with me. आज प्रभु यीशु मेरे साथ रहना। Then I read the scripture. फिर मैं बाइबल पढ़ता हूँ। Then I say the Nicene Creed. फिर हमारे विश्वास का मत कहता हूँ। Then I pray the Lord's Prayer. और प्रभु की प्रार्थना कहता हूँ। And end with the sign of the cross. और आखिर में क्रूस का चिन्ह बनाकर समाप्त। And that day. और उस दिन। I want the Holy Spirit to guide me. मैं चाहता हूँ पवित्र आत्मा मुझे मार्गदर्शन करे। People talk me on the telephone. लोग मुझे फोन से बात करते हैं। I'm all the time I'm on the telephone. मैं सारे समय फोन पर रहता हूँ। And many times. बहुत बार। When I'm talking on the telephone. जब फोन पर बात करता हूँ। Inside me. अंदर में I'm saying, मैं कहता हूँ Holy Spirit, पवित्र आत्मा, help me to understand what I must do. मुझे बताओ मुझे क्या कहना है, करना what है, I must say, क्या कहना है, how I must respond. कैसे मेरे को प्रतिउत्तर देना है. The amazing thing, और अद्भुत बात यह है, from inside me, मेरे अंदर से I can hear the Lord speaking. सुनाई पड़ता है प्रभु मुझसे बात कर रहे हैं. That is Holy Spirit. वो है पवित्र आत्मा. Your conscience is the most powerful weapon God has to speak to you and through you as you live this life. आपकी अंतरात्मा जो है परमेश्वर के लिए सबसे बहुमूल्य औजार है जिससे वो आपसे भी बात करता है और आपके द्वारा दूसरों से. So living by the power of the Holy Spirit. तो पवित्र आत्मा की शक्ति में जीने का मतलब simply means you allow the Lord Jesus Christ to be your Lord all the time. बस इतना ही है कि प्रभु यीशु को हर समय अपने जीवन का मालिक बनाना है. But how do you do that? तो कैसे कर सकते हैं? Okay, this morning. आज सुबह को. You ate breakfast. आपने ब्रेक नाश्ता किया? नाश्ता खाया. And lunch time. और भोजन दोपहर के भोजन के वक्त. You ate lunch. आपने दोपहर का भोजन खाया? खाया. And evening dinner. और शाम के जो खाना है. अभी तुमने खाया है ना? अभी नहीं खाया. हाँ, भूखे मरते है. भूख लग रही है? कोई बात नहीं है, मिल जाएगा. Don't worry. You will have your lunch, dinner. आपको खाना मिलेगा. But why eat breakfast, lunch and dinner?
पर क्यों नाश्ता करते हो और दोपहर को भोजन करते हो रात को भोजन इन बिटवीन टी एंड बिस्किट एंड ऑल दैट और बीच में आपको चाय भी मिलती है शायद बिस्किट भी मिलता है बिकॉज़ आवर बॉडी नीड एनर्जी क्योंकि शरीर को ऊर्जा चाहिए दिस इवनिंग आई हैड अ ग्लास ऑफ जूस आज शाम को मैंने एक गिलास जूस पिया एंड आई एट वन एग और एक अंडा खाया आई आल्सो वाज स्विमिंग इन द वाटर और मैं आज पानी में तैर कर भी आया हूं मैं सच बोलते हैं दिस ट्रू आई नीड अ स्ट्रेंथ स्पीक टू यू क्योंकि मुझे ताकत चाहिए आपसे बात करने के लिए द फूड एंड द ड्रिंक गिव्स मी द स्ट्रेंथ वो जो मैंने खाया और जो पिया उससे मुझे ताकत मिलती है तो somebody says, कुछ लोग कहते हैं Can you, did you eat food? क्या आपने खाना खाया And that person says, दूसरा व्यक्ति कहता है, yes, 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 yes. हाँ हाँ हाँ. But when? पर कब? Oh, 25 years ago. अरे 25 साल पहले. And you say, फिर आप कहते हैं, 25 years ago? 25 साल पहले? You never ate anything since that? उसके बाद कभी कुछ खाया नहीं? Then you'll say, फिर आप कहेंगे, अरे सब गड़बड़ी हो गया दिमाग में. Something is wrong with his head. फिर आप बोलेंगे इसके सर में कुछ गड़बड़ जरूर चल रहा है. That's not normal. क्योंकि ये साधारण नहीं है. The same thing. उसी तरह. Every day. हर दिन. You need to be connected with the life of God. परमेश्वर के जीवन से जुड़ना हमारे लिए जरूरी है. That's what Jesus said. तभी यीशु ने कहा. In Saint John chapter 15. यूहन्ना उसके 15 अध्याय में. Abide in me. मुझ में बने रहो and I in you और मैं तुम में and if you do that और तुम करते हो you will bear the fruit automatically तब automatically तुम्हारे जीवन से फल नजर आएगा if the branch is cut off अगर डाली कट गई है it will dry out तो सूख जाएगी now the question अब सवाल how do you live in constant fellowship experiencing the life the power of God कैसे हो सकता है कि निरंतर परमेश्वर के साथ आप जुड़कर प्रभु के शक्ति को अनुभव करके जी सकते हो The early church fathers, जो हमारे आदि चर्च के पिता थे in the first, second, third and fourth century on, पहले दूसरे तीसरे चौथे शताब्दी तक the true name, they are orthodox fathers, उनका नाम था ऑर्थोडॉक्स पिताए and they taught, उन्होंने सिखाया always live in the presence of God. हमेशा प्रभु की उपस्थिति में जीना है But how do you do that? पर करना कैसे है See, I recommend You make it a point. You pray in the morning. मैं सिफारिश करता हूँ कि you read your scripture. आप सुबह को बाइबल पढ़िए और प्रार्थना. We have a book that help you to read through the whole scripture Bible in one year. हमारे पास एक पुस्तक है जो आपको पूरे साल में बाइबल खत्म करने के लिए मदद करेगी. Then you ask God. फिर आप पूछिए परमेश्वर से. Please speak to me. मुझसे बात कर परमेश्वर. Give me strength. मुझे शक्ति दे. And then you pray for the day. और जब आप प्रार्थना करते हैं. Then. तब. Just before noon time, दोपहर के पहले ही stop whatever you're doing. जो काम करते हैं उसको रोक दीजिए. You know, we have a lot to learn from our Muslim brothers and sisters. हमें अपने मुसलमान भाई बहनों से बहुत कुछ सीखना है. And from the Jewish people. और यहूदी भाइयों से. How many times a day they pray? कितनी बार वो प्रार्थना करते हैं? In the book of Daniel, you read. दानियल की किताब में पढ़ते हैं. He prayed three times a day. वो दिन में तीन बार प्रार्थना करते हैं. Morning, सुबह, noon, दोपहर, and night. और रात. So I ask you young people. तो आप जवानों से बोलता हूं दिस इज समथिंग आवर चर्च टीचर्स हमारा चर्च यही सिखाता है ऑल इंडिविजुअल्स सारे व्यक्ति ऑल पीपल सारे लोग मेक ए हैबिट एक आदत बनाओ प्रे इन द मॉर्निंग सुबह प्रार्थना करना प्रे इन द नून टाइम और दोपहर में एंड प्रे इन द इवनिंग और शाम को दिस इज योर पर्सनल प्रेयर ये व्यक्तिगत प्रार्थना है बिकॉज यू कैन टॉक टू गॉड क्योंकि आप परमेश्वर से बात कर सकते हैं यू नो हाउ आई प्रे जानते हो मैं कैसे प्रार्थना करता हूं आई हैव अ लिटिल कार मेरे पास एक छोटी सी कार है And nobody is in the car except me. उस कार में कोई नहीं मैं ही बैठता हूँ You saw that. आपने देखा है You know, I charge with electricity. और वो इलेक्ट्रिसिटी चलता है So when I get in the car, जब मैं कार में प्रवेश करता हूँ I sit for a second. एक पल के लिए बैठता हूँ And I say, oh Lord, और कहता हूँ प्रभु I'm starting this day. मैं दिन शुरू कर रहा हूँ प्लीज हेल्प मी मेरी सहायता कर And I pray whatever I need to pray. और बाकी की भी प्रार्थना करता हूँ And I make the sign, the cross. और क्रूस का चिन्ह बनाता हूँ Then a car take off. फिर गाड़ी चलती है But then, पर उसके बाद on the right side of my car, मेरे कार के दाएं साइड और on the left side is the driver's the passenger seat. और बाएं तरफ जो है पैसेंजर की सीट है
And nobody sitting there. वहाँ पर तो कोई नहीं है. And I imagine. और मैं कल्पना करता हूँ. Jesus is sitting there. यीशु मेरे बगल में बैठा हुआ है. And I say all kind of things to him. और मैं सारी तरह की बात उनसे करता हूँ. One day I said. मैंने एक बार उनसे कहा. He says, I don't know what you're doing. यीशु मुझे मालूम नहीं आप क्या करते हो. I've been telling you about Lord the problems I'm dealing with. अरे मेरे जीवन में इतनी समस्या मैं आपको बताना हूँ. Please do something about it. कुछ तो करो. And I this is a conversation. हमारी बातचीत चल रही थी. Prayer is basically talking to someone. प्रार्थना मतलब बातचीत है. He's not a million mile away. वो सैकड़ों मील दूर नहीं है. He's near you. वो नजदीक में है. How we do that? कैसे हम करते हैं? Because the Holy Spirit in us gives us the grace and strength to pray. क्योंकि परमेश्वर की आत्मा हमें करुणा और दया देती है कि हम प्रार्थना कर सके. Without the Holy Spirit, बिना पवित्र आत्मा के, we cannot live the Christian life. हम मसीही जीवन नहीं जी पाएंगे. Without electricity, जैसे बिजली के बगैर, the bulb will not shine. बल्ब नहीं जलेगी. There will not be any light. प्रकाश नहीं होगा. And as young people as you are, और आप सब जो जितने जवान हो, you should pray earnestly. आपको दिल से प्रार्थना करनी है. The Lord will help you to live by the power of the Holy Spirit. पवित्र आत्मा की शक्ति से जीने के लिए प्रभु सहायता करेंगे. But what is one of the proof of the filling of the Holy Spirit? लेकिन पवित्र आत्मा की भरपूरी का सबसे बड़ा सबूत क्या है? We saw the scripture verse. आपने वचन को तो देखा होगा. But you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be witnesses to me. जब पवित्र आत्मा तुम्हारे ऊपर आएगा तो तुम सामर्थ पाओगे और मेरे गवाह बनोगे. Holy Spirit was not sent to give us goosebumps. पवित्र आत्मा को इसलिए नहीं हमें भेजा गया कि हमारे रोंगटे खड़े हो जाएं. And shake around. और ऐसे से हिलने के लिए. Or fall down. या गिरने के लिए. No. नहीं. Holy Spirit came as a person to empower us, give us strength to be Christ witness. पवित्र आत्मा हमें सामर्थ देने के लिए आया कि हम परमेश्वर के गवाह बने. So all these things I told you. ये सारी बातें जो बताई मैंने आपको. You don't know it is happening. आपको नहीं मालूम ये हो रहा है. The bulb has no clue it is happening. बल्ब को पता नहीं है कैसे जल रहा है. But the energy is flowing through. लेकिन ऊर्जा उसमें से जा रही है. And how we do that? आप कैसे करते हो? You surrender your life continually to the Lordship of Christ and the Holy Spirit and the Father. हर समय अपने जीवन को पिता और पुत्र और पवित्र आत्मा के हाथ में सौंपना है. It is called the sacramental life. उसको कहते हैं विधिपूर्ण जीवन. But when we live like that, जब हम ऐसा जीते हैं, life becomes much easier. जीवन आसान हो जाता है. You know, I do exercise. मैं कसरत करता हूँ. You know, like push-ups. जैसे कि अभी पुशअप करूंगा. You don't believe that? आपको विश्वास नहीं हो रहा है? I'll show you. मैं दिखाता हूँ. Here. देखिए. I did that. मैंने किया. I do that every day. मैं रोज करता हूं. I think, Father, they are all going to do push-ups. They are all going to do push-ups. आप लोग भी पुशअप करेंगे ऐसा लग रहा है. It's important to exercise. ये बहुत जरूरी है कसरत. But you see, unless we engage our life. जब तक अपने जीवन को हम लगाते नहीं हैं, unless we yield our life, जब तक जीवन को सौंप नहीं देते, I can stand here, मैं यहाँ खड़ा रह सकता हूँ, and say I'm going to push-ups. मैं कहूँगा push-up करने जा रहा हूँ. In my mind, मेरे दिमाग में, 1, 2, 3, 4, 5, कुछ नहीं हो जाएगा. Nothing will happen. This is what you need to understand. आपको ये बात समझना है. Sacramental life means a life filled and led by the Holy Spirit. विधिपूर्ण जीवन का मतलब है ऐसा जीवन जो पवित्र आत्मा की अगुवाई में चलता है. This reason is so important that you be faithful to your church. इसलिए जरूरी है चर्च के साथ विश्वास योग्य बनो. It is so important that you partake from the Eucharist. इसलिए जरूरी है कि प्रभु के मेज से भागीदार हो जाओ. Because it's supernatural. क्योंकि ये अलौकिक है. It is not something we are doing. हम जो करते हैं ऐसा कुछ नहीं है. And through the Eucharist. और ये प्रभु भोज है. Jesus life is flowing into us. यीशु का जीवन हमारे अंदर आ जाता है. But how? पर कैसे? By the power of the Holy Spirit. पवित्र आत्मा की शक्ति से. When the priest take the bread in his hand. जब याजक रोटी को हाथ में लेते हैं. And he bless and consecrate it. और उसको पवित्र करके धन्यवाद देते हैं. When he take the chalice in his hand. फिर कटोरे के हाथ में लेते हैं. And he consecrate it. और उसको धन्यवाद के साथ पवित्र करते हैं. What is he doing? वो क्या करते हैं? Saying, may the Holy Spirit. कहते हैं पवित्र आत्मा. And
All the mystery happens through the power of the Holy Spirit. और वहाँ पर रहस्यमय कुछ काम होता है पवित्र आत्मा की शक्ति. This is the reason why our church teaches so strong about the mystery of Eucharist. इसीलिए हमारा चर्च बहुत जोरदार रूप से बताता है कि प्रभु भोज में एक रहस्य होता है. I'm telling you things that are practical. मैं आपको व्यवहारिक बातें बता रहा हूँ. Talking about doctrines without real reality of life has no meaning. सिद्धांतों को जीवन के वास्तविकता को छोड़कर सिखाने में कोई मतलब नहीं. We read about the Lord Jesus. आप यीशु के बारे में सीखते हो. He was led by the Holy Spirit. वो पवित्र आत्मा से चलाया जाता था. To go into the wilderness. मरुभूमि में जाने के लिए. To fast and pray. उपवास और प्रार्थना के लिए. Here you are. आप यहाँ पर हो. You are in college. कॉलेज जाते हो. You are in high school. हाई स्कूल जाते हो. You live with your family. परिवार के साथ रहते हो. Your relatives. रिश्तेदार हैं. Lots of problems with people. बहुत सी समस्याएं जीवन के. You know some of that. आप जानते हो. What do you do? आप क्या करते हो. You know someone who is taking drug. आप जानते हो कोई आपका साथी है जो ड्रग्स लेता है. And you know he is going to destroy his life. आप जानते हो वो जीवन बर्बाद करने वाला है. He is eating pan all the time. हमेशा उसके मुंह में पान लगा रहता है. Like a cow. जैसे गाय की तरह. But you know what's going to happen? पर आपको मालूम होना चाहिए. He is going to get cancer. उसको कैंसर होगा. And you know that. वो मर जाएगा. You should tell him. आपको बोलना होगा. अरे भाई डोंट डू दिस. अरे भाई ऐसा मत कर. बट देयर इज अ प्रॉब्लम. पर समस्या. इन सेंट जॉन चैप्टर 10 वर्स 10. संत यूहन्ना 10 अध्याय 10 वचन में. जीसस सेड. यीशु ने कहा. सैतान हैज कम. शैतान आया है. एंड डीमंस एट वर्क. और दुष्टात्माएं हैं. वी कैन नॉट सी देम. हम देख नहीं सकते. व्हाट इज देयर पर्पस. उनका उद्देश्य क्या है. डिस्ट्रॉय योर लाइफ. तुम्हारे जीवन को बर्बाद करना. टू मेक यू पुअर एंड हेल्पलेस. तुम्हें गरीब और निसहाय बनाना. एंड कॉज यू टू बी इल एंड सिक. तुम्हें बीमार और बीमार बनाना. एंड जीसस सेड. और यीशु ने कहा. आई हैव कम. मैं आया हूं. टू गिव यू लाइफ. जीवन देने. एंड लाइफ अबंडेंट. और भरपूर जीवन देने. एंड जीसस इट सेज ही वाज लेड बाय द होली स्पिरिट. और यीशु पवित्र आत्मा द्वारा चलाए जाते थे. 40 डेज ऑफ प्रेयर. 40 दिन की प्रार्थना. एंड फास्टिंग. और उपवास. सो नाउ यू सी योर फ्रेंड. तो जो आप दोस्त को देखते हैं. ही इज डूइंग रॉन्ग थिंग. आपका दोस्त गलत काम कर रहा है. ही इज गोइंग टू हर्ट हिमसेल्फ. वो अपने आप को चोट पहुंचाता है. ही कुड बी अ फैमिली मेंबर. या परिवार का सदस्य. सो व्हाट डू यू डू. आप क्या करोगे. यू से लॉर्ड जीसस हेल्प मी. प्रभु यीशु मदद कर. व्हाट मस्ट आई डू. मैं क्या करूं. एंड यू विल हियर हिम स्पीक टू यू. और पवित्र आत्मा आपसे बात करेगा. हाउ डू यू हियर. आप कैसे उसकी आवाज सुनते. योर इयर्स. कान से. नो. नहीं. इन योर हार्ट. हृदय से. यू फील दिस अर्ज. आप उसके स्पर्श को महसूस करोगे. इट इज लाइक ड्रिंकिंग वाटर. जैसे पानी पीते हैं. व्हेन यू ड्रिंक वाटर. आप कब पानी पीते हो. वी शुड ड्रिंक मोर वाटर. ज्यादा पानी पीनी है. बट वी विल ड्रिंक व्हेन वी आर थर्स्टी. लेकिन प्यास लगने पर पानी पीते हैं. सो इन योर स्पिरिट. आपकी आत्मा में. यू फील द अर्ज. आपको प्यास लगती है. आई शुड प्रे. मुझे प्रार्थना करना है. देन यू से मेबी आई मस्ट फास्ट. शायद उपवास करना. सो यू टेक अ डे और टू और थ्री. इसलिए एक या दो या तीन दिन लेते हो. फास्टिंग एंड प्रेइंग. उपवास के साथ प्रार्थना करने के लिए. फॉर व्हाट. किस लिए. फॉर गॉड टू सेट हिम फ्री फ्रॉम द एडिक्शन. ताकि परमेश्वर अपने आपके दोस्त को उसके व्यसन से मुक्त करे. व्हाई यू डू दैट. आप क्यों करते हो. बिकॉज़ द होली स्पिरिट अलाइव इन यू इज गाइडिंग यू. क्योंकि पवित्र आत्मा आपके अंदर आपको मार्गदर्शन देता है. दिस यू टेक एनी पार्ट ऑफ योर लाइफ. आपके जीवन की कोई भी भाग को लीजिए. You'll be surprised. आपको आश्चर्य होगा. When you're led by the Holy Spirit. जब आप प्रभु के आत्मा से चलाए जाते हो. You will do things normally you don't do. साधारणता जो करते हैं वो नहीं करेंगे हम. Some of your friends. आपके कुछ साथी हैं. They're dangerous friends. वे खतरनाक लोग हैं. And our bishop this morning told you about that. और बिशप ने सुबह बताया था. And you don't know what to do. आपको मालूम नहीं क्या करना. You are struggling. आप बेचैन हैं. God can do wonders through the power of the Holy Spirit. If you depend on him. अगर प्रभु की आत्मा के ऊपर आप विश्वास के साथ भरोसा करते हो प्रभु चमत्कार करेंगे. In our own strength we cannot do it. हमारी शक्ति से हम नहीं कर पाएंगे. But with his power we can do it. पर उसकी शक्ति से कर सकते हैं. So Christian life is not living a life by our strength. मसीह जीवन अपने शक्ति से जीने वाला जीवन नहीं है. But a life lived by the power of God. लेकिन परमेश्वर के शक्ति से जीने वाला जीवन है. But how we experience that? कैसे अनुभव कर सकते हैं. The connection is prayer and faith. प्रार्थना और विश्वास से जुड़ना है. That's the reason I told you other day about
the Jesus prayer. इसी कारण मैंने आपको पिछले दिन जीसस प्रेयर सिखाया. In the Orthodox faith, Orthodox विश्वास में, they made a string with knots in it. वे लोग एक धागा लेकर उसमें गांठ बांधते थे. And each knot, हर गांठ में, that knot they hold, उस गांठ को वो पकड़ते and थे. And pray the prayer, और प्रार्थना करते थे. Jesus Christ, यीशु मसीह, Son of God, परमेश्वर के पुत्र, have mercy on me. मुझ पर दया कर, sinner. मैं पापी हूं. So we always live with the awareness who we are and who God is. और हम इस एहसास में जीते हैं कि हम हैं कौन और हमारा परमेश्वर कौन है. There are lots of false prophet going around. बहुत से दुरुपदेशक यहां वहां घूमते हैं. They say they got power of the Holy Spirit. वे कहते हैं हमारे पास पवित्र आत्मा की शक्ति है. They can heal people, all kind of things. चंगाई कर सकते हैं, बहुत कुछ कर सकते हैं. Be very careful. उनसे सतर्क रहिए. The power of the Holy Spirit, more than anything else, is giving us the understanding of others need of the Lord Jesus Christ. पवित्र आत्मा की शक्ति बाकी सारी बातों से ज्यादा हमें बताती है दूसरों के जीवन की जरूरतें क्या हैं. And all these healers going around. और ये जो चंगाई करने वाले लोग इधर उधर घूमते हैं. How much money they are collecting? कितना पैसा जमा करते हैं? You never find apostles collecting money from people for healing people. क्या आपने कभी देखा प्रेरित लोग पैसा कलेक्ट करते थे चंगाई के लिए? In the book of Acts, प्रेरितों की किताब में, chapter 16, 16 अध्याय में, you'll find a young girl. आप एक देखते जवान लड़की. And he was going around talking about people's future. और वो सबको अपना भविष्य बताती थी. And और people giving money. लोग पैसे देते थे. Who were making money? कौन पैसा बनाता था? He says her owners. उसके मालिक लोग. Huge amount of money they are making. बहुत पैसा बनाते थे. I can tell you this. मैं आपसे बताता हूँ. As your spiritual father. आपका आत्मिक पिता हूँ. Anyone. कोई भी. Who pray. वो प्रार्थना करता है. And heal. और चंगाई देता है. And preach. और प्रचार करता है. And ask for money. और पैसे मांगता take है. Take money. पैसा लेता है. For the ministry they are doing. सेवकाई के लिए. They are false prophets. वे झूठे भविष्यद्वक्ता हैं. That I didn't say it. मैंने नहीं कहा. The early church father said it. आदि पितामहों ने कहा है. And there are prophets going around. और ऐसे भविष्य वक्ता है. They speak in some strange language. कुछ अलग भाषा बोलते हैं. I am not saying Holy Spirit will not enable someone to speak in tongues. मैं ये नहीं कहता हूँ कि पवित्र आत्मा अन्य भाषा नहीं देती. That is not what I am saying. मैं ऐसा नहीं कहता. But they go around and say the strange languages, and then I don't know if it's language or not, but then they will tell you what God said. तो वो लोग क्या करते हैं, कुछ कुछ भाषा बोलते हैं और बोलते हैं प्रभु ने मुझे ये बताया. They cannot show that in the Bible. लेकिन बाइबल में ऐसा कुछ नहीं बता सकते. And what do they do? फिर क्या करते हैं? They collect money. पैसा बटोरते हैं. They put fear on you. आपके अंदर भय पैदा करते हैं. I tell you, listen to me, young people. मेरी बात सुनिए ध्यान से. Anytime, किसी भी वक्त, anytime, किसी भी वक्त, you get afraid, आप जब डरते हो, you fear, जब भय होता है, that is not from God. परमेश्वर से नहीं आता है वो. It says in 2 Timothy, दूसरा तिमोथियस में, God has not sent the spirit of fear. परमेश्वर ने भय की आत्मा हमें नहीं दी है. So in the book of Acts chapter 16, और प्रेरितों का 16 अध्याय में, this young girl was talking about people's future. ये जवान लड़की दूसरों को भविष्य बताती थी. And people believed it. और लोग विश्वास करते थे. I tell you something happened to me. मेरे साथ ऐसा कुछ हुआ था. A real story. सच्ची कहानी. It was 1973 December. 1973 में दिसंबर में हुआ. I was in Delhi. मैं दिल्ली में था. And that night, उस रात को, I was supposed to catch Air India flight from Delhi to Frankfurt, Germany. Air India का प्लेन में चढ़कर मुझे फ्रैंकफर्ट जर्मनी जाना था. And I went to the Air India ticket office to get my ticket. Air India के ऑफिस में गया टिकट लेने के लिए. And they said, where is your passport? उन्होंने कहा तुम्हारा पासपोर्ट कहाँ है? I gave my passport. मैंने पासपोर्ट दिया. The man looked all through this. उसने पूरा देखा. He said, we cannot give you a ticket. अरे टिकट नहीं मिलेगा. I said, what happened? मैंने कहा क्या हुआ? I had to go tonight. मुझे तो आज रात को जाना है. He said, you need bank clearance. अरे बैंक से तुम्हें क्लियरेंस नहीं मिला है. अरे I had no bank account. अरे बैंक अकाउंट ही नहीं. What clearance I must get? क्या क्लियरेंस लाऊं? Sorry, you need to get bank clearance for you to leave India. क्षमा करो, आपको ये बैंक क्लियरेंस लाना जरूरी है भारत छोड़ने. I didn't know what to do. अब मेरे पास समय नहीं. So I called a friend. दोस्त को बुलाया. I said, साहब, this is what happened. साहब, मेरे साथ ऐसा हो रहा है. He said, come here, no problem. उसने कहा मेरे पास आ जाओ. So Wendy's house. नजदीक में था. He said, in Connaught Place there is a bank. Connaught Place में एक बैंक है. You go and tell so and so.
फलाने फलाने का नाम दो, that I send you. मैंने तुम्हें भेजा, please give you the stamp. मोहर दे दो. So I had few hours left. कुछ ही घंटे थे मेरे पास. I was in panic. मैं बहुत डरा हुआ था. Connaught Place in Delhi in the afternoon is like an ocean of people. दोपहर में कनॉट प्लेस में अगर आप जाओगे तो लोगों का समंदर दिखेगा. I was rushing. मैं भाग रहा था. And people everywhere. और लोग सारी तरफ थे. And right there. उसी समय. Among 100,000, 200,000 people. हजार या लाख लोगों के बीच में. A man looked at me. एक व्यक्ति मेरे मुंह पर देखा. He said, "एक मिनट. One minute. Please stop. रुक जाओ. I said, "What do you want?" मैंने कहा क्या चाहिए. He looked into my face. मेरे आँखों में देखकर. And he said. उसने कहा. Tonight. आज रात को. You're going to the airport. तू एयरपोर्ट जा रहा है. You're catching a flight. फ्लाइट पकड़ रहा है. You're going to Germany. जर्मनी जा रहा है. Give me 5 rupees. I will tell you the rest of the story. 5 rupees दे, बाकी की बात बताता हूँ. मैं सच बोलते हैं. This really happened. सच में ये मेरे साथ हुआ. But I knew enough of the Bible. पर मुझे बाइबल पता थी. I said this. I didn't want to listen to him. मैंने कहा मुझे नहीं सुनना. अरे साहब मैं तो जाना है. Please let me go. मैंने कहा साहब मुझे जाने दीजिए. I rushed to the bank. और मैं भागा. And got my paper. और पेपर लिख गया, मिल गया. And I caught my flight. और फ्लाइट पकड़ ली. How did that man knew? उस व्यक्ति को कैसे मालूम? How did he know? उसको कैसे मालूम? It is Bible called familiar spirit. बाइबल बताती है कि अनजान आत्माएं. They are demons. दुष्ट आत्माएं. That's what you read in Acts 16. और प्रेरितों के 16 अध्याय में यही पढ़ते हैं. So many people in the name of Jesus are going around as prophets. बहुत से लोग यीशु का नाम लेकर भविष्यवाणी करते हैं. Don't let them come to your house. घर में घुसने मत दीजिए. Don't let them in the church. चर्च में घुसने मत दीजिए. I know too many families destroyed by these people. सैकड़ों परिवारों को मैं जानता हूं जो बर्बाद हो गए हैं. I am sure there are godly prophets. हाँ, ऐसा भी है कि ईश्वरीय भविष्यवक्ता हैं. And they will say what the Lord said. प्रभु जो बताते हैं वो बोलते हैं. And give them 100 rupees. उनको 100 rupees दीजिए. They will not take it. वो नहीं लेंगे. You give them 1 crore. 1 crore दीजिए. They will not take it. नहीं लेंगे. I knew people like that. मैं लोगों को जानता था. But Jesus said. पर यीशु ने कहा. In the last days. आखिर के दिन में. The greatest falling away from faith will happen through false prophets. झूठे भविष्यद्वक्ताओं के द्वारा बहुत से लोग विश्वास से गिरेंगे. And I want this to you. और मैं चेतावनी देता हूँ. Because when you go home. जब आप घर जाओगे. You need to tell your parents. माता पिता से बोलना है. You need to tell other people in the church. चर्च के दूसरे व्यक्तियों से बोलना है. Believers Eastern Church believe in the book of Acts. Believers Eastern Church प्रेरितों के किताब में मानते हैं. Everything there we believe. हर बात को हम मानते हैं. I lived in Rajasthan for 2 years. राजस्थान में 2 वर्ष मैं जिया. And I was in Kota for many months. Kota में मैं बहुत महीने रहा. But I'm telling you the real story. और एक कहानी बताना चाहता हूँ जो सच है. This team of young people like me, we go around and distribute gospel tracts and booklets and tell people about Jesus. हमारे जवान भाइयों की टीम थी जो gospel tract लेकर दूसरों को सुसमाचार बोलते जाता था. One of those teams, they were doing not far from Kota, Rajasthan. हमारी ये एक टीम कोटा राजस्थान के नजदीक में ही प्रचार कर रहे थे. And free literature. और मुफ्त लिटरेचर थी. There was a little booklet. वह छोटी सी पुस्तिका थी. It is named the Good Shepherd. उसका शीर्षक था अच्छा चरवाहा. It's about Jesus. यीशु के बारे में. And this man came and got that. और एक व्यक्ति आया और उसने उसे ले लिया. He was in his early 50s. शायद वो 50 के आसपास था. And he left. और वो चला गया. But what happened? पर क्या हुआ? This man had cancer in the last stage. वो कैंसर से ग्रस्त था और आखिरी स्टेज था. And the hospital said, "There's nothing we can do. You go home and die." अस्पताल में कहा गया, तुम्हें मरना है, तुम चले जाओ. And he decided. उसने निर्णय लिया. He wanted to go far away from his home and commit suicide. अपने घर से दूर जाकर कहीं आत्महत्या करना. It was on the way to kill himself. He met this team and got this booklet. आत्महत्या करने के लिए जब रास्ते में ही जा रहा था तो उसको ये छोटा सा पुस्तक मिला. And he sat by the roadside. रास्ते किनारे वो बैठा. And he read it. उसको पढ़ने लगा. He talked about the Lord Jesus. उसमें यीशु के बारे में लिखा गया है. He forgave your sin. वो तेरे पापों को क्षमा करेगा. Whatever you need, जो भी तेरी जरूरत है, call upon him. उसके नाम को पुकार. God loves you. वो तुझे प्यार करता है. He cares about you. तेरी चिंता करता है. And he never prayed to Jesus. कभी उसने यीशु से प्रार्थना नहीं की थी. And he sat there on the roadside.
रास्ते किनारे बैठे बैठे इन हिज ओन वर्ड्स अपनी भाषा में he said, उसने कहा Jesus, I don't know who you are, यीशु मुझे मालूम नहीं तुम कौन but हो this booklet says, ये बुक कहता है you are a loving God, तू प्रेमी परमेश्वर है and I ask you to please help me. मैं मांगता हूँ मेरी मदद कर, I'm going to kill myself. मैं अपनी आत्महत्या करने जा रहा हूँ, can you please heal me? क्या तू मेरी सहायता करेगा? I don't know, I'm a sinner. मुझे नहीं मालूम है मैं पापी हूँ, but I'm praying to you. मैं प्रार्थना करता हूँ. All of a sudden, अचानक से he felt उसको महसूस हुआ something strange happened in his body. उसके शरीर में कुछ अद्भुत हो रहा है. A new strength came into his body. एक नया बल आने लगा. He didn't go and hang himself. उसने आत्महत्या नहीं की. Instead, he went back to the hospital. पर हॉस्पिटल चला गया. And the doctor said, डॉक्टर ने कहा, अरे, we told you everything you need to know. अरे सब तुम्हें बताया तो था. There's nothing more we can do. हम कोई मदद नहीं कर सकते. It's too late. बहुत देर हो चुकी है. Then he said, पर उसने कहा, डॉक्टर साहब, one request. एक निवेदन. Please test me again. एक बार फिर जांच कर देख लो. Give me all the test. सारे जांच को देख लो. And he insisted. उसने जबरदस्ती. He said, I'll give you all the money anyway. मैं पैसा तो देने वाला हूँ. I am not poor. मैं गरीब नहीं हूँ. And they did. उन्होंने जांच पड़ताल की. And the doctor said, डॉक्टर ने कहा, we don't know what happened. क्या हो गया हमें मालूम नहीं. And many doctors came together. बहुत सारे डॉक्टर आए वहाँ पर. They said, all our test, all was wrong always. This man has no cancer. हमारे सारे जांच गलत थे. इसको तो कैंसर ही नहीं है. He is completely normal. ये तो बिल्कुल साधारण रूप से है. And this man, इस व्यक्ति ने pulled out this booklet from his pocket. अपने जेब से उस पुस्तक को निकाला. And he said, उसने कहा, डॉक्टर साहब, ये किताब healed me. इस किताब ने मुझे चंगाई दी है. And they thought he went mad. उन्होंने सोचा ये पागल हो गया. Hallelujah. And with the address on the booklet. और उस पर पता लिखा हुआ था. He went to the station where our people are. हमारे लोगों के पास वो आया. And told them the story. और अपनी कहानी बताई. And they explained to him. और उन्हें समझाया. The Lord Jesus is a loving savior. यीशु प्रेम करने वाला उद्धारक. He heard your prayer. तेरी प्रार्थना सुनी. And he healed you. और तुझे चंगाई दी. Think about that real event in the life of that man. उस व्यक्ति के जीवन में क्या घटी आप सोच सकते हो? How did that happen? वो कैसे हुआ? The power of the Holy Spirit. पवित्र आत्मा की शक्ति. That's what we read in the book of Acts. यही प्रेरितों किताब में देखते हैं. Saint Peter and Saint John were going to church. संत पत्रस और संत योहन्ना चर्च जा रहे थे. There saw a man sitting there. वहाँ एक व्यक्ति बैठा हुआ था. He is begging. वो भीख मांग रहा था. He is crippled. अपंग था. He can't walk. चल नहीं पाता था. And Saint Peter said. संत पत्रस ने कहा. Look at me. मेरी तरफ देख. And he looked at Saint Peter, thinking he is going to get some money. सोचता था अभी पत्रस मुझे पैसे देगा. And Saint Peter said. पत्रस ने कहा. अरे भाई, we don't have any money. अरे भाई, पैसे तो नहीं है. But that which we have, we'll give it to you. पर जो है, वो देंगे तुझे. In the name of the Lord Jesus Christ, you stand up and walk. यीशु के नाम में उठकर खड़ा हो और चलने लग. And he stood up. और वो खड़ा हो गया. He got healed. चंगाई हो गई. That's exactly what the Holy Spirit came to do. और वो ही परमेश्वर की आत्मा करने के लिए आया है. You will find that throughout the Bible. बाइबल में पूरी तरह आप इसको देख सकते हो. The real Holy Spirit lead people to follow the Lord Jesus Christ. सच्ची पवित्र आत्मा लोगों को यीशु के पीछे चलने के लिए प्रेरित करता है. The false Holy Spirit. लेकिन झूठी पवित्र आत्मा will cause people to follow the man. मनुष्य के पीछे जाने के लिए प्रेरित करता है. And the man make money. और मनुष्य पैसा बनाता है. And he be करोड़पति. वो करोड़पति बनता है. That is not the Holy Spirit. वो पवित्र आत्मा काम नहीं है. And I tell this to you. मैं आपसे इसलिए बता रहा हूँ. Because we are living in a dangerous time. हम खतरनाक समयों में जीते हैं. I want you to follow Christ till the end of your life. मैं चाहता हूँ आप यीशु के पीछे अंत तक चले. I will end by telling you another real story. एक और कहानी के साथ मैं समाप्त करूँगा. This happened in Trivandrum. Trivandrum में ये बात हुई. This told to me by a professor. एक प्रोफेसर ने मुझे ये कहानी बताई. The teaching in the Kerala University. वो केरला यूनिवर्सिटी में शिक्षक थे. In the class there were some 30-35 students. क्लास में 30-35 बच्चे थे. And there was one girl in the class. एक लड़की उस क्लास में थी. She was in the postgraduate studies, MSc, MA, whatever. MSc, MA का पढ़ाई करती थी. And the professor was an atheist.
और ये जो प्रोफेसर था वो नास्तिक था. He didn't believe in God. परमेश्वर में विश्वास नहीं रखता. He just made fun of the girl all the time. वो उस लड़की का हर रोज मजाक उड़ाता था. Where is your God? तेरा परमेश्वर कहाँ है? Where is Jesus? यीशु कहाँ है? What is this? ये क्या है? Why all the suffering in the world? क्यों इतना लोग सताओं में? Can God do something about it? क्या परमेश्वर नहीं सुनता? And the poor girl didn't know anything. उस लड़की को कुछ मालूम नहीं था. One day, एक दिन, she went to the professor. प्रोफेसर के पास गई. And said, और कहा, Sir, sir, I don't know how to answer your questions. आपके सवाल का जवाब मेरे पास नहीं. But one thing I know, एक बात जानती हूँ. The blood of Jesus, यीशु का लहू, cleanses us, हमें शुद्ध करता है. All sin. सारे पापों से. And he loves you. और वो आपसे प्रेम करता That है. Is all she knew. इतना ही वो जानती थी. She didn't know how to preach. प्रचार नहीं जानती थी. Some years later, कुछ साल बाद, this professor got sick. प्रोफेसर बीमार पड़ा. And he was in the hospital. अस्पताल में था. All his friends left him. सारे दोस्त लोग छोड़कर चले गए. And he was battling with death. और वो मृत्यु से जूझ रहा था. And one day he was laying in his bed. एक दिन जब लेटा हुआ था. Helpless. निस्सहाय. Lonely. अकेला. Forsaken by all. सबसे त्यागा हुआ. And he was looking at a blank wall. और अंधेरे दीवार की तरफ देख रहा. All of a sudden. अचानक से. It was as though somebody was writing on the wall. जैसे कोई दीवार पर कुछ लिख रहा हो. The blood of Christ cleanses us from all sin. यीशु का लहू हमें सारे पापों से शुद्ध करता है. Jesus loves you. यीशु तुझसे प्यार करता है. That came back to his mind. उसके दिमाग में ये सोच फिर से आया. Laying there. वहाँ लेटे लेटे. He said. उसने कहा. I don't believe in God. मैं प्रभु में विश्वास नहीं रखता. I don't believe in Jesus. यीशु में विश्वास नहीं रखता. But I'm dying. पर मैं मर रहा हूँ. I remember the girl telling me this. मुझे याद है उस लड़की ने ये बात कही थी. Jesus. यीशु. If you are real. अगर तू सच्चा है. If the girl said is true. अगर वो लड़की सच बोलती थी. Please have mercy on me. मुझ पर दया कर. And please help me. और मेरी सहायता कर. Miracle happens. चमत्कार हुआ. The man got healed. उसको चंगाई मिली. He recovered completely. पूरी तरह से चंगाई मिली. Here is a question. सवाल ये है. How did that happen? कैसे हुआ ये? A young girl studying in college. छोटी सी लड़की कॉलेज में पढ़ती थी. She is not a Bible scholar. बाइबल की विद्वान नहीं थी. But she had in her the love to tell others about the dear Lord Jesus Christ. पर अंदर उसके एक इच्छा थी कि सबको यीशु के बारे में बताऊं. She didn't back off. वो डरकर पीछे नहीं हटी. She didn't say if I tell this to him, he will hate me. उसने ये नहीं सोचा कि मैं इसको बोल दूंगी तो ये क्या बोलेगा. She didn't know how to argue. उसको बहस करना नहीं आता था. All she could say is what she knew. जितना उसको मालूम था उतना वो बोलती थी. That is being a witness of Christ. उसी को कहते हैं परमेश्वर का गवाह बनना. When you go to your shop, जब आप दुकान में जाते हो, you buy things. सामान लेते हो. And they give you change back. आपको छुट्टे देते हैं. You get home. आप घर में आते हो. You find they gave you 5 rupees more. और पता लगता है 5 रुपए ज्यादा आपको मिले हैं. And then you rush back. आप दौड़ कर जाते हो. And you say, what happened? दुकानदार कहे क्या हुआ? साहब, you gave me 5 rupees more. साहब, आपने 5 रुपए ज्यादा दिए हैं. And you give it back. और उसको लौटाना है. That is you are the witness of Jesus. ये है गवाह बनना यीशु के लिए. That is what it is. ये है गवाह बनना. I recommend you. मैं ये सिफारिश करता हूँ. Every week. हर हफ्ते. Go to hospital. अस्पताल जाइए. And see the sick people. बीमारों को देखिए. Especially cancer hospitals. कैंसर के हॉस्पिटल में जाइए. Spend a few hours. कुछ घंटे वहाँ दीजिए. And see the pain. दर्द को देखिए. See the agony. पीड़ा को देखिए. If you are from a city. अगर आप शहर में रहते हो. Go to the street. रास्ते पर जाओ. And see the poor children. गरीब बच्चों को देखो. See the beggars. भिखारियों को देखो. And say to yourself. अपने आप से कहो. But for the grace of God. प्रभु की दया नहीं होती. That is me. मैं वहाँ होता. Think like that. ऐसा सोचो. And even if you don't have any money to give. अगर पैसे भी नहीं आपके पास. That night you will pray. उस रात को प्रार्थना करो. Oh God. हे प्रभु. That woman I met. उस स्त्री से मैं मिला. The children I met. उस बच्चे से मैं मिला. Please have mercy on them. उस पर दया कर. Why? क्यों? Jesus lived on earth not for himself. यीशु पृथ्वी पर अपने लिए नहीं जीते थे. He lived for others. दूसरों के लिए जीते And थे. Now, और अब, you live for others. आपको दूसरों के लिए जीना है. But how can we do that? कैसे करोगे? We need supernatural strength. अलौकिक शक्ति चाहिए. I myself, I'm a selfish person. मैं तो खुद एक स्वार्थी व्यक्ति हूँ. I am thinking about my stomach.
मैं सोचता हूँ मेरे पेट के, आई नॉट थिंक अबाउट योर स्टमक, आपके पेट के बारे में नहीं सोचता, बट इफ आई लिव बाय द होली स्पिरिट, लेकिन पवित्र आत्मा की शक्ति से चलाता हूँ, डिपेंडिंग ऑन हिम, उस पर भरोसा करता हूँ, देन आई थिंक अबाउट यू, तब आपकी चिंता होती है, आई थिंक अबाउट ऑल पीपल, सबकी चिंता करता हूँ, एंड आई प्रे, मेरी प्रार्थना है, द बिलीवर्स ईस्टर्न चर्च, बिलीवर्स ईस्टर्न चर्च, आवर फ्यूचर, हमारा भविष्य इज इन योर हैंड, आपके हाथ में है, एंड यू विल बिकम, और आप बनोगे, लिविंग क्राइस्ट एवरीवेयर यू गो, जीवित मसीह जहां भी आप जाते हो, एंड पीपल थिंक व्हाट इज रॉन्ग विद हिम, और लोग कहेंगे इसके साथ क्या हो गया, व्हाट इज रॉन्ग विद हर, इसके साथ क्या हो गया, एंड दे विल डिस्कवर यू आर अ फॉलोअर ऑफ द लॉर्ड जीसस, फिर वो लोग खोजेंगे आप मसीह के चेले हैं, दैट इज द रीजन द होली स्पिरिट केम, इसी कारण तो पवित्र आत्मा आया, एंड यू अलाउ द होली स्पिरिट टू विटनेस अबाउट जीसस थ्रू योर लाइफ, और आपने सम्मति दी पवित्र आत्मा को आपके जीवन के द्वारा गवाह देने के लिए। I must conclude. अब मैं समाप्त करता हूँ। I know you are special. मुझे मालूम है तुम विशेष हो। Why? क्यों? Because God brought you here. प्रभु आपको यहाँ लाया है। You say I had no plan to do this. आप कहेंगे मेरी तो कोई योजना नहीं But थी। But God had a plan. लेकिन प्रभु की योजना थी। He loves you. वो आपसे प्रेम करते हैं। He brought you here. इसलिए आपको लाए हैं। What you heard this week? इस हफ्ते आपने जो What सुना? What you hear tonight? आज रात को जो सुना? Is to tell you, आपसे बोलना था, Lord Jesus is more closer to you than you can ever imagine. आप जितना संकल्प भी नहीं करते, उससे भी नजदीक यीशु आपके पास है. And by faith, और विश्वास से, take his hand every day. उसके हाथ को रोज पकड़ो. And say, Jesus lead me. यीशु मेरी अगुवाई कर. And the Holy Spirit, और पवित्र आत्मा, will give you the strength. आपको शक्ति देगा. And you are the living Christ today. और आप आज जीवित मसीह हैं। And believers Eastern Church, believers Eastern Church will become, बनेगा, the reason for millions of people to find hope and new beginning in their life. लाखों लोगों के छुटकारे के लिए और नए शुरुआत का कारण बनेगा। May the Lord bless us. प्रभु आपको आशीष दे। Would you stand with me just for prayer? प्रार्थना के लिए हम सब खड़े हो जाएं। I just want us to be Absolutely quiet. एकदम चुपचाप हम खड़े रहें. No one making any noise. कोई भी बिल्कुल आवाज नहीं करेगा. Close your eyes. आंखें बंद कीजिए. Keep your heads down. सर को झुकाइए. And think. और सोचिए. Think. सोचिए. One thought. एक विचार. Holy Spirit. पवित्र आत्मा. Possess. Come and take control of my life. मेरे ऊपर आकर मुझे पूरी तरह से अपना बना ले. लॉर्ड जीसस, प्रभु यीशु, हियर आई एम, यहां मैं हूं. फिल मी विद योर होली स्पिरिट, तेरे पवित्र आत्मा से मुझे भर. इन साइलेंस, शांति में, यू सरेंडर योर होल लाइफ, अपने पूरे जीवन को उसके हाथ में समर्पित कर. फीट ऑफ जीसस, उसके पैरों के तले.